घुटने में कट कट की आवाज़ क्यों आती है? जो नॉर्मली हमारा नी का घुटना है वो दो हड्डियों के बीच में एक गद्दी की लेयर रहती है दो जो हड्डियों को आपस में मिलने से रोकती है। अभी क्या होता है जब आर्थराइटिस किसी पेशेंट में होता है तो उसमें जो गद्दी है बीच की ये गायब हो जाती है और जो दो हड्डियाँ हैं वो आपस में कॉन्टैक्ट में आ जाती हैं। जब हड्डियाँ आपस में कॉन्टैक्ट में आती हैं और जब भी पेशेंट उठता बैठता है सीढ़ियाँ चढ़ता है चौकड़ी मारता है तो हड्डियाँ आपस में एक दूसरे के ऊपर स्लाइड करती है जिसकी वजह से कट कट की आवाज़ आती है। आपको भी ऐसे घुटने में आवाज़ आ रही है और आपकी उम्र 50 से ज़्यादा है तो एक बार प्लीज़ आप अपने ऑर्थोपेडिशियन के पास जाएँ और इसका ज़रूर एक्सरे करवाएँ, क्योंकि अगर ये हड्डी में घिसावट ऑलरेडी हो रही है तो वो धीरे धीरे टाइम के साथ और ज़्यादा होने वाली है और दर्द और ज़्यादा बढ़ने वाला है। तो इसके लिए जो भी आपका इलाज बनता है वो डेफिनेटली करवाएं। कम गट की आवाज़ और कम घिसावट है तो मेडिसिन से ट्रीटमेंट हो पाएगा। ज़्यादा अगर घिसावट है और ज़्यादा अगर आवाज़ आ रही है और ज़्यादा बोन के ऊपर ओवरलैप है तो ऑपरेशन की यदि आपको ज़रूरत है ज़रूर उसका ऑपरेशन कराएं।